हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्राई कफ सिरप यानी कि सूखी खांसी के बारे में। तो दोस्तों, खांसी भी दो तरह की होती है। ड्राई कफ जिसे सूखी खांसी बोला जाता है और वेट कफ जिसे बलगम वाली खांसी कहा जाता है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे सिर्फ सूखी खांसी का सबसे बेस्ट सिरप कौन सा होता है, इसका यूज़ कब व कैसे करना है, कितना डोज में देना चाहिए, यह किस ब्रांड नेम से मार्केट में मिलती है और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे कि यह सिरप कैसे काम करता है, इसके मैकेनिज़्म के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि सूखी खांसी में कौन सा सिरप दिया जाता है। तो यदि किसी व्यक्ति को सूखी खांसी आ रही हो या उस खांसी के वक्त कोई बलगम बाहर नहीं आ रहा है, तो उस समय क्लोरफेनिरामाइन मिलेट एंड कोडीन फॉस्फेट सिरप का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे व्यक्ति की सूखी खांसी ठीक हो जाती है। अगर बात की जाए इसके डोजेस के बारे में कि इस सिरप को किस व्यक्ति में कितना देना चाहिए, तो अगर बात की जाए एडल्ट डोज की, तो यह सिरप 10 ml दिन में 2 से 3 बार खाना खाने के बाद दे सकते हैं। वहीं पे अगर बात की जाए बच्चों में, तो यह सिरप 5 ml यानी कि 5 ml दिन में 2 से 3 बार खाना खाने के बाद दिया जाता है। अगर बात की जाए इसके ब्रांड नेम के बारे में कि यह मेडिकल स्टोर पर किस नाम से मिल जाती है, जैसे टॉपेक्स CD, कोडी स्टार, एलेक्स नाम से यह आपको मार्केट में मिल जाएगी। अब हम बात करेंगे इसके काम करने के तरीके के बारे में कि यह सिरप कैसे काम करता है। यह सिरप बॉडी के अंदर हिस्टामिन से एलर्जिक हार्मोन्स को रिलीज होने से रोक देते हैं, जिसकी वजह से खांसी आना, आई वाटरिंग, आँख से पानी आना, नाक से पानी आना और कभी कभी गले में इरिटेशन या जलन होना, यह सब हिस्टामिन के रिलीज होने से होता है। तो यह सिरप हिस्टामिन से जो एलर्जिक हार्मोन्स रिलीज होते हैं उसको ब्लॉक कर देता है या रिलीज होने नहीं देता है। अगर बात की जाए इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो जैसे स्लीपनेस, नींद आना, डिजीनेस, चक्कर आना, नौजिया, जी मिचलाना, हेडेक और कभी कभी सिर दर्द हो सकता है।